अपने वालिद कैफी आजमी साहब के एक शेर से शुरू करती हूँ। प्यार का जश्न नई तरह मनाना होगा, प्यार का जश्न नई तरह मनाना होगा, गम किसी दिल में सही गम को मिटाना होगा। मैं एकता मंच को, अजय जी को, प्रशांत जी को, तमाम वॉलंटियर्स जो हैं, तमाम लोग जिन्होंने डोनेशंस दिए हैं, उन सबको बेहद मुबारकबाद देती हूँ और ये कहना चाहती हूँ कि आपके इस कार्य से इंसानियत में जो मेरा विश्वास है वो और स्ट्रांग होता है और आगे बढ़ता है। मुझे लगता है कि आज की जो सभा है इसमें सबसे ज़्यादा बड़ी ये बात है कि ये इंडिविजुअल बेसिस पे किया गया है। जैसे कि यहाँ कहा गया है कि इसमें कोई राजनीतिक फ़ायदा देखकर ये काम नहीं हुआ है। हमने इंसानियत के बल पर, हमारे जो लोगों को तकलीफ़ पहुँची है उसके बल पर हमने ये काम किया और इसमें सबसे ज़्यादा मुझे लगता है मुबारकबाद देना आवश्यक है। ये और भी ज़्यादा खुशी की बात है कि सर्व धर्म के लोग यहाँ मौजूद हैं और इस बात का बिल्कुल कोई ध्यान न देके कि हिंदू हैं कि मुसलमान हैं कि सिख हैं कि ईसाई हैं, सब एक मंच पर आकर ये काम कर रहे हैं। जो कि मैं आप बता नहीं सकती कि आज का जो माहौल हमारे देश में है उसमें इस तरह के एफर्ट्स की कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। और मैं ये मानती हूँ कि हम सब लोग बेसिकली अच्छे लोग हैं। हमारे साथ जो कुछ होता है जिसके बुनियाद पर जानबूझकर नफ़रत हमारे बीच फैलाई जाती है राजनीतिक वजहों से, हमको उसमें नहीं पड़ना चाहिए, क्योंकि बेसिकली मैं मानती हूँ कि हम लोग अच्छे लोग हैं। और जब इस तरह का तूफ़ान हमारे सर पर आता है तो इस बात को बार बार जो कॉमन इंसान है वो ये जाहिर करता है कि देखिए हमारे दिल में हमदर्दी है और हम अपने फेलो ट्रैवलर्स के लिए क्या काम कर रहे हैं। मेरे लिए इसलिए जो आपने काम किया है उसकी बहुत ज़्यादा महत्व है। और एक बात मैं बोलना चाहूँगी कि एक तो एकता मंच, ये आज के दिन में मैं बता नहीं सकती कि इसकी कितनी ज़्यादा ज़रूरत है, एकता की हमारे मुल्क में कितनी ज़्यादा ज़रूरत है। और मैं दरअसल दिल्ली में थी, लेकिन जब मैंने सुना कि ये कार्य हो रहा है तो मैंने अपना प्रोग्राम चेंज करके मैंने कहा कि इसमें मैं ज़रूर शामिल होंगी। और ये कितनी बड़ी बात है अजय जी कि आपके जो स्टूडेंट्स हैं वो उन्होंने आपसे इतना कुछ सीखा और इतना कुछ वापस देने की कोशिश कर रहे हैं। ये वापस नहीं दे रहे, ये तो खुद को जब देते हैं तो खुद उनकी ज़िंदगी में कितना बढ़ावा आता है इस बात का सबूत है। तो थैंक यू वेरी मच ऑल ऑफ यू। और जितने वॉलंटियर्स हैं, मैं बहुत सारे संस्थाओं में काम करती हूँ और जानती हूँ कि बग़ैर वॉलंटियर्स के ये काम हो ही नहीं सकता। वो वॉलंटियर्स जो दिन रात एक करके और अपना जो काम है उसको पूरी संजीदगी से और पूरे प्रेम से निभाते हैं। मैं आप सब लोगों का बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ और आपको दोबारा एक बार फिर आपका शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप लोग काम तो आप लोग कर रहे हैं, काम तो आप लोग कर रहे हैं, मैंने तो ऐसे ही गंगा नहा ली। बहुत बहुत शुक्रिया।
बस मैं कुछ यहाँ पे कहने के मैं लायक नहीं हूँ, लेकिन मैं इतना बोलना चाहूँगा कि जो सर ने जो कार्य आज तक करते आए, जैसा हमारा बचपना चला गया, आज भी हम सर से रोज़ कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, एकता मंच से कुछ ना कुछ सीख रहे हैं। और ये दिली मनोकामना है कि आगे चढ़ के और हम बड़ा काम साथ में लोगों के साथ ऐसे ही जुड़ के कर पाएंगे और सर के माध्यम के थ्रू हम भी और लोगों तक पहुँच पाएंगे। सर, आपने कहा कि आपका भी फाउंडेशन है, तो आप जो एकता मंच के साथ कोई मतलब? जी, मेरा एक छोटा सा फाउंडेशन है जिसका नाम है आई लव मुंबई फाउंडेशन। तो वो यंगस्टर्स के साथ एक जुड़ा हुआ है जो एजुकेशन और ब्यूटिफिकेशन का काम मुंबई में करते हैं। पर सर के आशीर्वाद से अभी हम जितना भी हमारा सौभाग्य हो, जितना भी हम कंट्रीब्यूट कर पाए, वो सर के साथ मिलकर हम ज़रूर आज से ही शुरू करेंगे। सर, आपको जब पता चला कि ऐसा हुआ है कोकण में, तो सर क्या रिएक्शन था? और उसके बाद जो हमने देखा कि कितनी बड़ी सेवा आप यहाँ से भेज रहे हो, सर क्या कहना चाहेंगे? एकता मंच हमेशा प्रयत्नशील रहा है कि जब जब ऐसी आपातकालीन घड़ी आती है देश पर, तो हमेशा एकता मंच ने अपना जो भी छोटा कंट्रीब्यूशन होगा वो करने की कोशिश की है। सर, उसके अलावा जिस तरह का साथ मिल रहा है सभी, जैसे आपने धर्म गुरुओं को भी बुलाया था और बाकी लोग भी यहाँ पर थे हेल्प करने के लिए, सर उसके लिए कितनी हिम्मत मिलती है इस तरह की सेवा भेजने के लिए? नहीं, देखिए, जब ये सभी जातीय धर्म के लोग इकट्ठे आते हैं और सेवा भावना से आते हैं, तब हमेशा इस बात की खुशी होती है और आपका हौसला अच्छे काम करने का ज़्यादा बढ़ जाता है। प्रशांत जी, आप क्या कहना चाहेंगे सर इस इनिशिएटिव के बारे में? सर ने जो इनिशिएटिव लिया और सर ने जो लोगों को आह्वान किया कि भाई ऐसे गिफ्ट मटेरियल भेजना, और लोगों का जो सपोर्ट सर को दिखा है वो बहुत अच्छा था और हम बहुत लोगों तक ये मटेरियल पहुँचाया। थैंक यू।